आज हम बात करने वाले हैं झंडू कफ सिरप, जो कि पूर्णतः आयुर्वेदिक है। यह सैचेट के रूप में आपको मिलेगा ओनली 5 रुपीज़ में। इससे आपकी खांसी से राहत मिल जाएगी। किसी भी प्रकार की खांसी हो, आपको पूर्णतः राहत मिल जाएगी। कुछ इस टाइप का आपका ये सिरप आएगा, जिसको बिना पानी के लेना है आपको दिन में 2 टाइम्स, और आपकी खांसी से आपको राहत मिलेगी। अगर आपने 2 पैकेट ही यूज़ कर लिए 2 दिन तक, तो आपको खांसी से पूर्ण तरह राहत मिल सकती है, और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।